होगा। वीडियो में ये गलती अपलोड करते के समय में अनलिस्टेड में अपलोड करना है। वाइट स्टूडियो में आपको थंबनेल लगाना है, टाइटल डिस्क्रिप्शन अच्छे से लिखना है और उसके बाद इससे पूरे वाइटी स्टूडियो में सब कुछ लगा देना है। फिर भी वीडियो को आपको पब्लिक नहीं करना है। फिर आपको ब्राउज़र में जा करके कस्टमाइज चैनल में जा करके और जो है सो वहाँ पर कीवर्ड में जो है चैनल कीवर्ड उसमें भी आपको लिखना होगा ये